अस्थमा और श्वास संबंधी सभी रोगों का पूर्ण उपचार योग से संभव है। नमस्कार, दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है। अस्थमा या दमा के बारे में तो कहा भी जाता है कि ये दम लेकर जाता है। कुछ हद तक सच हो सकता है, लेकिन अगर आप योग और योग की क्रियाओं को अपना लें तो पूर्ण उपचार संभव है। अस्थमा या दमा श्वास नलियों में सूजन और संकुचन का रोग है और ये बच्चों और बुजुर्गों पर इसका अधिक अटैक दिखाई पड़ता है, क्योंकि बच्चे और बुजुर्ग ही इससे सबसे अधिक प्रभावित होते हैं। इस समस्या में ज़्यादातर सांस लेने में दिक्कत होती है, सीने में जकड़न है और दम घुटने जैसा एहसास होता है। रात के आखिरी पहर में श्वास तेज चलने लगती है और इसके साथ साथ सांस फूलने लग जाती है, तो रोगी अक्सर उठ के बैठ जाता है घबरा करके। और जब सूजी और संकुचित नलियों से वो श्वास लेता है तो उसमें व्हीजिंग या स्वीटिंग जैसा स्वर सुनाई पड़ता है। ये तो इसके लक्षण हैं। और इसका जो कारण है, एक तो पहला कारण है एलर्जी यानी आपको धूल, धुआं और इसके अलावा बाल, पशु पक्षियों के बाल, पंख और फूलों के पराग, ये सब इनकी एलर्जी बहुत से लोगों को होती है, जिसकी वजह से अस्थमा अटैक करता है। और उसके अलावा और भी कई कारण हैं, जैसे कि वायरल संक्रमण और तनाव, एस्प्रिन और सूजन रोधी दवाइयाँ इसका कारण ये भी है। और जेनेटिक तो है ही है, और वायुमंडल का प्रदूषण भी बहुत बड़ा कारण है अस्थमा का। कब्ज भी इस समस्या का एक कारण है। अगर अस्थमा के रोगी को कब्ज होती है तो अटैक आने लग जाता है। तो कारण तो बहुत सारे मैंने बता दिए। जेनेटिक जिनके परिवार में ये हिस्ट्री है तो बच्चों को भी देखने को मिलता है। अब कारण तो आपने जान लिए, तो इसका जो उपाय है इसमें देखिए, खास करके सांस लेने से भी अधिक सांस छोड़ने में कष्ट होता है अस्थमा के रोगी को। अगर यौगिक अभ्यास, आहार और श्वसन क्रियाएं अपना ली जाए तो अस्थमा श्वास संबंधी सभी रोग पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। किसी हालत फिर शरीर में आपको ऐसी दिक्कत आएगी ही नहीं। लेकिन हाँ, योग की क्रियाओं में कुंजल, जलनेति और शंख प्रक्षालन। देखिए, शंख प्रक्षालन तो आप घर में नहीं कर सकते, पर लघु शंख प्रक्षालन हर कोई घर में कर सकता है। तो इनके अभ्यास से आप कब्ज को दूर कर सकते हैं। नाक की सफाई, जलनेति नाक की पूरी सफाई कर देता है, तो वहाँ पर आपका कोई इन्फेक्शन नहीं रहेगा। और जो कुंजल है वो तो, बल्कि अगर आपको, जिन लोगों को अस्थमा का अटैक आने वाला रहता है तो उनको कुछ लक्षण दिखाई पड़ते हैं और हमेशा सेम वही लक्षण रहते हैं। जैसे ही आपको लक्षण दिखे सुबह तो आप फौरन कुंजल कर लें। कुंजल करने से ही वो जो अटैक है वो टल जाएगा। मतलब इतनी प्रभावी है ये क्रिया है। और बल्कि जलनेति तो रोज करना ही चाहिए। तो ये तो मैंने आपको कुछ बताया। जलनेति का वीडियो मैं लिंक इसमें डाल दूंगी, आप देख सकते हो। और कब्ज के लिए भी मैंने बहुत सारे बना रखे हैं। किसी भी तरह से मैं शंख प्रक्षालन का भी, लघु शंख प्रक्षालन का भी वीडियो है, मैं वो भी इसमें डाल दूंगी, आप देख सकते हैं। बहुत सरल है। और इन सब के बाद मैं आपसे बोलूँगी कि आपको ऐसे आसन करने हैं, क्योंकि अस्थमा के रोगी या श्वास संबंधी जो भी समस्या है उसमें लंग्स का निचला भाग में श्वास पहुंच नहीं पाती है, वो जाम रहता है। अब हमको लंग्स को फैलना है तो पीछे मुड़ने वाले जितने भी आसन होंगे उनमें लंग्स खींचेगा, खुलेगा और फैलेगा, तो आप श्वास अधिक मात्रा में भर पाएंगे। जब श्वास अधिक भरने लगेंगे तो आप छोड़ भी पाएंगे। तो आज मैं आपको कुछ वैसे ही ब्रीदिंग अभ्यास और आसन बताने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं ब्रीदिंग अभ्यास बता रही हूँ। ब्रीदिंग अभ्यास में क्या करना है, देखिए, हाथों को सामने खींच लें, बिल्कुल मिला लें। अब श्वास की गति के साथ आप हाथ को फैलाएंगे। आप जहाँ तक सांस भर पाए वहीं तक फैलाएंगे। कुछ सेकंड रुकेंगे, फिर वापस धीरे धीरे छोड़ते हुए आ जाएंगे।
इसे हैंड स्प्रेड ब्रीदिंग कहते हैं और इसका अभ्यास 5 से 7 बार करना है। शुरुआत बेशक आप 4-5 बार से करें, फिर बढ़ाते बढ़ाते आप जहाँ तक आपकी क्षमता हो बढ़ा सकते हैं। देखिए इसमें क्या हाथ फैल रहा है, फैलने के साथ साथ आपके लंग्स खींचते जा रहे हैं, चौड़ाई में खींच रहे हैं, खुल रहे हैं, तो उनमें सांस अधिक मात्रा में जाएगी। मैं अभी आपको एक बार करके दिखाई हूँ, आप इसका बस श्वास के साथ जितनी सांस भरी, जहाँ तक आपको लगा इसके बाद नहीं भर पा रही हूँ, तो बस वहीं रुकिए और फिर ब्रीद आउट करते हुए, ब्रीद आउट आपको और धीमे करने की कोशिश करनी है, क्योंकि छोड़ने में अधिक आपको दिक्कत आती है अस्थमा के रोगियों को। इसके अलावा हैंड स्ट्रेच ब्रीदिंग, ये भी बहुत अच्छा अभ्यास है। इसके लिए हाथ को यहाँ रख लेते हैं, फिंगर्स को इंटरलॉक कर लेते हैं। आपको हाथ को खींचना है सांस की गति के साथ। जिस गति से आप सांस भरेंगे उसी गति से हाथ को स्ट्रेच कर देंगे आप। ये 3 जगह 3 बार करना अलग अलग तरीके से। एक तो यही है, इसे 3 से 5 बार करेंगे। उसके बाद हम हाथ को सिर की ऊंचाई तक लाएंगे। मतलब ये सिर के यहाँ इस ऊंचाई पर लाना है। सांस भरें, तीसरी बार में सिर के बिल्कुल ऊपर, ब्रीद इन, अभी जब हम हाथ ऊपर ले गए थे तो हमारा निचला भाग खींचा, उसमें अधिक मात्रा में सांस जाएगी। ऐसे किया तो चौड़ाई में फैला, और जब हमने ऐसे किया था तो इसका बीच का भाग खुला। आप हर बार अलग अलग तरीके से करेंगे और तीनों तरीका करना। सांस भरते हुए हाथ को पीछे ले जाए, वक्ष का ऊपरी भाग बहुत खिला इसमें। तो ये आपके अभ्यास ब्रीदिंग के मैंने कुछ बताए। इसके अलावा मैं आपको एक टाइगर ब्रीदिंग बता रही हूँ। टाइगर ब्रीदिंग यानी मार्जारी के आसन बोलते हैं इसको। इसके लिए हाथ हथेली को कंधों की सीध में रखेंगे और घुटने भी आपके जंघाओं की सीध में आएंगे। अब यहाँ पर सांस भरते हुए सिर ऊपर, पेट अंदर, सांस छोड़ते हुए पीठ ऊपर और सिर अंदर, सांस भरें, मैं 3 बार करके दिखाई हूँ, लेकिन आप इसका अभ्यास कम से कम 5 से 7 बार करेंगे शुरुआत में, और उसके बाद अपनी क्षमता के अनुसार, क्योंकि आपको पहले ब्रीदिंग ही करना है। जब आपके लंग्स की क्षमता बढ़ने लगेगी इन ब्रीदिंग अभ्यासों से, फिर आप आसन भी कर पाएंगे। अभी मैं आपको बहुत सरल सरल सूर्य नमस्कार आपके लिए बहुत अच्छा है, मैं वीडियो डाल दूंगी अपना इसके अंदर लिंक, तो वो लिंक से देख के आप सीख सकते हैं। सूर्य नमस्कार अगर आप करते हैं तो आपके लंग की क्षमता बहुत जल्दी बढ़ेगी। और उगते हुए सूरज के सामने सांस किसी भी अभ्यास में आपको नहीं रोकना है, क्योंकि आपकी सांस रोकने से आपको दिक्कत हो जाएगी। सांस लेते छोड़ते हुए सब कुछ बनाएंगे। सबसे पहले मैं आपको सूर्य नमस्कार कर लेंगे तो उष्ट्रासन करना है। उष्ट्रासन के लिए क्या करना है, आपको घुटनों के बल खड़े हो जाना है। घुटनों के बल खड़े होके सांस भरते हुए पीछे एंकल को पकड़ना है।
लंबी गहरी श्वास भरे छोड़े, श्वास भरते छोड़ते जाना है और जितनी क्षमता हो उतना ही रुकें और ब्रीद आउट करते हुए नीचे आ जाए। अगर आप ऐसे नहीं कर पा रहे तो आप ऐसे करें, लेकिन कोहनी को पीछे की साइड जितना खींच सकते हैं खींच लें। सांस भरते हुए पीछे, सांस छोड़ते हुए सामने। ये तो उष्ट्रासन था। अब मैं आपसे बोलूँगी गोमुख आसन। गोमुख आसन भी बहुत सरल है, इसमें भी लंग्स बहुत अच्छी तरह खींचते हैं। जो घुटना ऊपर है वो हाथ ऊपर से पीछे जाएगा और दूसरा बीच में से पीछे जाके उंगलियों को आपस में इंटरलॉक कर लेगा और लंबी गहरी श्वास भरे छोड़े, लगातार श्वास प्रश्वास भरे छोड़े। आप देखेंगे जितनी लंबी गहरी श्वास भरने की कोशिश करेंगे आपके लंग्स उतने अच्छी तरह सक्षम और स्वस्थ होंगे। और ब्रीद आउट करते हुए रिलैक्स हो जाए। इसी को दूसरी तरफ से भी करेंगे, तब भी देखिए, आप ये पीछे से भी देख लीजिए। ये देखिए, आपने देखा। हो सकता है अभी आप ना पकड़ पाए तो आप ऐसे ही कर लीजिए, लेकिन हाथ को पीछे की ओर तो खींचना ही पड़ेगा, तभी आप लंग्स को खोल पाएंगे। अब इसके बाद बहुत सरल अभ्यास है भुजंगासन, जो रामबाण है। इस अभ्यास का तो आप जितना भी, इस आसन का जितना अभ्यास करेंगे उतना अच्छा है। अभी मैं आपको एक तरह का ही बता रही हूँ, फिर मैं आपको एक ब्रीदिंग वीडियो भी इसमें डालूंगी जिसमें आप देख करके बहुत कुछ सीख सकते हैं। सांस भरते हुए जितना आपसे उठते बने उठिए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस के साथ अगर नहीं रुक पा रहे हैं तो ब्रीद आउट करते हुए नीचे आ जाए। फिर से सांस भरे, सांस छोड़ते हुए नीचे। जो भी अभ्यास करेंगे आप पोज बना के श्वास को रोकेंगे नहीं, श्वास भरे श्वास छोड़े, आराम आराम से लंबी गहरी श्वास भरे छोड़े, कोशिश करें। और ये था भुजंगासन। भुजंगासन के कई रूप हैं। आप हाथ पीछे बांध के भी सांस भर छोड़ सकते हैं, हवा में उठा के भी सांस भर छोड़ सकते हैं, कैसे भी करें। आप ऐसे भी कर सकते हैं। कई अभ्यास मैंने बता दिए, अब धनुरासन बता रही हूँ। धनुरासन के लिए आप एंकल पकड़े और खींचे। आप देखेंगे इसमें लंग्स पूरा का पूरा खींच गया है। सांस भरे श्वास छोड़े, श्वास भरे श्वास छोड़े, लेकिन अपनी क्षमता के अनुसार बनाए और फिर रिलैक्स हो जाए। रिलैक्स होते हुए आप आराम से ऐसे आ सकते हैं। ठीक है, अब जो मैं आपको आसन बता रही हूँ अस्थमा के रोगियों के लिए, सर्वांगासन बहुत अच्छा अभ्यास है। बेशक आप इतना अच्छा ना भी कर पाए तो भी आप इसको करने की कोशिश, जितना आपसे बन रहा है उतना ही कर लें, करें जरूर, क्योंकि जब करेंगे तो आप खुद पाएंगे कि बहुत लाभ है इसका। ये देखिए, सांस छोड़ते हुए यहाँ लाए, यू का शेप बनाया और अब धीरे से पैरों को ऊपर ले गए। आप इतना नहीं ला पाते तो कोई बात नहीं, आप इतना ले आइए। सांस भरेंगे, सांस छोड़ेंगे, श्वास के साथ ही आप ये पोज बना के रखेंगे। जितना आपसे हो उतना आप श्वास भरें, श्वास छोड़ें। श्वास के साथ साथ आप देखेंगे इसमें लंग्स के पास बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन और ब्लड भी आएगा, जिससे लंग्स हेल्दी होंगे। लंग्स का निचला भाग, अगर आप ऐसे नहीं कर पा रहे तो आप दीवार से सटके दीवार के सहारे अपने आप को उठाएं। ये भी अभ्यास आपको उतना ही लाभ देगा। आपको जिसमें से जो बने वो कर लीजिए। अब इसके बाद मैं आपसे बोलूँगी मत्स्यासन। मत्स्यासन बहुत अच्छा अभ्यास है। इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपसे पद्मासन लगता है तो आप पद्मासन लगाएं, और अगर नहीं लगता है तो मैं बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, इसमें आप देखेंगे लंग्स पूरे खींच चुके हैं, सब तरफ से लंग्स खिंचा हुआ है, आपके फेफड़े खुले हुए हैं। और इन फेफड़ों को अगर आप ऐसे पद्मासन नहीं लगा सकते तो आप ऐसे आ जाइए, सांस भरे श्वास छोड़े, श्वास भरे श्वास छोड़े, अपनी क्षमता के अनुसार रुकें, फिर श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स हो जाए। 6-7 आसन ही बता रही हूँ,
इसमें से आप 5 भी कर लेंगे तो भी आपको बहुत आराम मिलेगा। इसके बाद मैं बोलूँगी मरकट आसन। हाथ सिर के नीचे, ब्रीद आउट, सांस भरे, सांस छोड़े, श्वास ले लें। श्वास लेने और छोड़ने के साथ ही आपको करना है। ये भी 5 से 7 बार आप आराम से कर सकते हैं और ये कई तरीके से होता है। मैंने आपको ये एक तरीका बताया है, किसी और वीडियो में मैं आपको और बताऊंगी। तो ये जितने भी अभ्यास बताए इनमें से अगर आप 5 भी कर लेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके जो फेफड़े हैं खुलते जा रहे हैं। अब मैं आपको कुछ प्राणायाम बताऊंगी, क्योंकि इन आसनों के अभ्यास से आपकी वायु कोश यानी जो फेफड़े के अंदर छोटी छोटी सी थैलियाँ रहती हैं जिनके अंदर ऑक्सीजन भरती है, वो खुलेंगे, फैलेंगे, तो ऑक्सीजन अधिक मात्रा में जाएगी, जिससे आपके जो फेफड़े स्वस्थ होंगे और आप दमा या श्वास संबंधी सब रोगों से बचेंगे। अब मैं आपको 2 अभ्यास बता रही हूँ। एक है नाड़ी शुद्धि या अनुलोम विलोम, आप जो कर सकते हैं। मैं नाड़ी शुद्धि करके बता रही हूँ। इसमें श्वास को रोकना नहीं है, कुछ नहीं करना है। आप बस सहज रूप से लंबी गहरी श्वास लेंगे, एक नाक से, दूसरे से छोड़ेंगे, जिससे छोड़ी उससे फिर ले लेंगे और पहले वाले से छोड़ देंगे। बस यही करना है। तो आप पद्मासन में, वज्रासन में, सुखासन में, जिसमें बैठ सकते हैं बैठिए और उसके बाद राइट हैंड से आप सीधे से नासिका मुद्रा बनाएं। एक हाथ से अपनी ज्ञान मुद्रा या जो भी आप बनाते हैं बना लें। नाड़ी शुद्धि में आप लंबी और गहरी श्वास बिना आवाज के लेते हैं और बिना आवाज के छोड़ते हैं। बस श्वास की जो लंबाई है अनुलोम विलोम से अधिक है और श्वास की आवाज नहीं है, इतना ही अंतर है। आपको जो आपसे बने वो कर सकते हैं। तो नाड़ी शुद्धि के बाद भस्त्रिका। भस्त्रिका का आपको, अगर आपको ब्लड प्रेशर है, हार्ट की प्रॉब्लम है, तो आप बहुत धीमी गति से करें, और नहीं तो आप इसको कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छा है। मैं पहले तेज वाला करके बता रही हूँ, बाद में धीमा। ये तेज का था, क्योंकि आपने देखा ये अपने जो फेफड़े हैं देखो धौंकनी की तरह काम कर रहे हैं। श्वास को तेजी से छोड़ रहे हैं झटके से और ले रहे हैं, लेने से ज़्यादा छोड़ने में आप तेजी लगा रहे हैं। तो ये आपके लंग्स को पूरी तरह से खोलेगा भी, गर्मी लाएगा आपके शरीर में, और आप खुद महसूस करेंगे कि इसको करने के बाद बड़ा हल्कापन आ गया है। और जिनको हाई बीपी है और हार्ट की प्रॉब्लम है तो वो कैसे करेंगे? बस इस तरीके से आप लंबी गहरी श्वास भरें और छोड़ दें। जितनी अपनी क्षमता हो उसी तरीके से करें, करें जरूर, क्योंकि जब इनको आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके धीरे धीरे जो श्वास लेने की क्षमता है वो बढ़ रही है। आप श्वास रोक भी पा रहे हैं और श्वास लंबी ले पा रहे हैं और छोड़ पा रहे हैं। जब आप पूरी तरह से इस तरह अच्छी तरह सफल हो जाएंगे तो फिर अस्थमा आपके शरीर में टिकेगा नहीं। या श्वास संबंधी कोई भी हो, चाहे ब्रोंकाइटिस हो, चाहे स्नोफिलिया हो, सभी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। मैंने आज आपको बहुत थोड़े से अभ्यास बताया, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं एक वीडियो की लिंक डालूंगी, आप उससे और देखें तो आपको बहुत कुछ अभ्यास देखने को मिलेंगे
आप कुछ भी कर सकते हैं, सब आपके लिए लाभदायक है। क्योंकि मैंने अपने क्लास में कई लोगों की दवा पूरी तरह से छुड़ा चुकी हूँ अस्थमा की। इसीलिए मैं आपसे बोल रही हूँ, आप इनको करिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करेंगे। पहली बार मेरे चैनल से जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और कमेंट जरूर करें कि कैसा लगा। नमस्कार, धन्यवाद।